तो ये दोस्तों मेरी अल्टो गाड़ी है जिसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है कि जब मैं इसमें अंदर एसी ऑन कर रहा हूँ तो क्या इसका जो आगे फैन बेल्ट होता है उसमें से आवाज़ आ रही है, ऐसी ची ची की आवाज़ आ रही है जो अपनी गाड़ी के अंदर एसी ऑन करता हूँ तो इस प्रॉब्लम को आज मैं देखूँगा कि क्या प्रॉब्लम है एंड अगर आपकी गाड़ी में ये प्रॉब्लम आ रही है तो किस टाइप से इस प्रॉब्लम को आप सोल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं चेक कर लेता हूँ किस टाइप की साउंड आ रही है। तो जैसे कि मैंने अपनी गाड़ी के अंदर एसी ऑन कर दी, देखिए एसी ऑन कर दी, ये देखिए अभी ये देखिए साउंड आना शुरू हो गई। आपको आगे जाके भी चेक करवा देता हूँ। इस टाइप की साउंड आ रही है जब मैं अपनी गाड़ी के अंदर एसी ऑन कराऊंगा। एंड ये दोस्तों जो बेल्ट होता है, जो फैन बेल्ट, उसकी ये साउंड आ रही है। तो चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है बेल्ट के अंदर, या बेल्ट टाइट ज़्यादा है या फिर बेल्ट जो है सूख चुकी है, पुरानी हो चुकी है। तो अभी मैं गाड़ी को बंद कर देता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। ये कॉन्टीन्यूसली यानी कि मैं गाड़ी चलाता हूँ तो कॉन्टीन्यूसली ये साउंड आती रहती है ऐसे ची ची, जो कि बहुत इरीटेटिंग साउंड है। तो जैसे ही मैं देखिए एसी बंद करता हूँ तो ये साउंड भी चली जाती है। एंड मैं एसी ऑन करता हूँ तो फिर वही ची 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 ये देखिए साउंड आने शुरू हो जाती है। तो आपको इस प्रॉब्लम को दिखाता हूँ। तो अभी हमें दोस्तों गाड़ी का जो फैन बेल्ट है उसे चेक करना है कि फैन बेल्ट के अंदर कोई दिक्कत है, फैन बेल्ट टाइट है, फिर फैन बेल्ट जो सूख चुकी है, पुरानी हो चुकी है। तो जो एसी का फैन बेल्ट होता है वो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पर दो बेल्ट लगे हुए होते हैं। ये देखिए ये जो बेल्ट होता है ये तो अल्टरनेटर का मेन बेल्ट होता है जो कि जो इंजन से अल्टरनेटर की तरफ पावर सप्लाई करता है। एंड ये जो पुली है ये रेडिएटर का जो वाटर पंप होता है उसे चलाता है। इसके अलावा यहाँ पर एक और ये देखिए ये जो बेल्ट होती है, ये सेकंड जो बेल्ट है ये एसी की बेल्ट होती है। तो इसे खोलने के लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा कि यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमें एक स्क्रू देखने को मिलता है। ये जो स्क्रू है दोस्तों, ये देखिए ये जो स्क्रू है ये, एंड ये यहाँ पर जो ये बैरिंग दिया होता है, ये देखिए इस टाइप से एक पुली हुई है। तो पहले में ये पुली दी हुई है यहाँ पर, इसका जो नट है 14 नंबर नट, इसे लूज़ करना है। उसके बाद में इस नट को लूज़ करना है। फिर क्या होगा कि बेल्ट लूज़ हो जाएगी एंड बेल्ट को हम इजीली निकाल सकें। एंड वीडियो में देख सकते हैं बेल्ट जो सूख चुकी है। अभी यहाँ से पता लग रहा है कि बेल्ट सूख चुकी, इसी का नहीं आवाज़ आ रही। तो सबसे पहले आपको मैं इस बेल्ट को निकाल के फिर आपको दिखाता हूँ। तो इसे दोस्तों आपको 2 से 3 चूड़ी ही लूज़ करना है, ये बिल्कुल आपको खोलना नहीं है नट। ये देखिए अभी ये लूज़ हो गया 2 से 3 चूड़ी। तो इस नट को लूज़ करने के बाद दोस्तों ये देखिए बेल्ट जो है इजीली इस टाइप से देखिए बाहर निकल आएगी। ये देखिए एंड अभी ये देखिए प्रॉब्लम देख सकते हैं, बेल्ट जो बिल्कुल सूख चुकी है। एंड बेल्ट को आप किस टाइप से चेक करना है कि बेल्ट में कोई दिक्कत है और बेल्ट सही है। आपको इस टाइप से बेल्ट को इस तरीके से मोड़ के देखना है। ये देखिए अगर इसके अंदर यहाँ पर ये देखिए इस टाइप से क्रैक पड़े हैं, इस टाइप से क्रैक देखिए उसके अंदर, तो इसका मतलब बेल्ट जो है पुरानी हो चुकी है, सूख चुकी है, आपको बेल्ट बदलनी पड़ेगी। देखिए जैसे कि इस बेल्ट के अंदर सेम ऐसा ही है, इसमें भी देखिए इस टाइप से क्रैक आ चुके हैं। देखिए तो ये बेल्ट अभी हमें चेंज ही करनी पड़ेगी, फिर ये प्रॉब्लम सोल्व होगी। एंड दोस्तों ये जो बेल्ट की समस्या आपको कभी भी इग्नोर नहीं करनी चाहिए, बिकॉज ये दोस्तों एज एक सिग्नल होता है कि आपकी बेल्ट जो है खराब हो चुका है। एंड अगर चलती गाड़ी के अंदर ये जो बेल्ट वगैरह टूट जाए तो आपकी गाड़ी के अंदर, इंजन के अंदर भी नुकसान हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए ये जो बेल्ट है, ये बेल्ट जो होती है मेरी गाड़ी की मेन बेल्ट होती है, बिकॉज ये अल्टरनेटर को भी घुमाती है एंड जो गाड़ी का जो वाटर पंप होता है, जो रेडिएटर का वाटर पंप होता है, उससे भी ये घुमाती है। अगर ये बेल्ट चलती गाड़ी के अंदर टूट जाए तो आपकी गाड़ी ओवर हीट हो जाएगी एंड आपकी गाड़ी की जो बैटरी है वो भी चार्ज होना बंद हो जाएगी। गाड़ी के जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स है, फ्यूल पंप है, सारे बंद हो जाएंगे अगर ये बेल्ट टूट जाती है तो अगर आपकी गाड़ी के अंदर, चलती गाड़ी के अंदर बेल्ट जो आवाज़ कर रही है, ऐसे इस टाइप की चीं की आवाज़ आ रही है एसी ऑन करने पर भी, या फिर अगर गाड़ी नॉर्मल चलती बिना एसी ऑन करे भी अगर आवाज़ आ रही है, तो आपको ये बेल्ट ज़रूर से आपको चेक करनी है। तो आप खुद चेक कर सकते हैं इसी तरीके से, या फिर आप किसी मैकेनिक से भी चेक करवा सकते हैं। तो मेरी गाड़ी के जैसा कि आपको मैंने दिखाया कि बेल्ट के अंदर क्रैक्स आ चुके हैं। तो ये बेल्ट है जो, यानी कि वो बेल्ट पुरानी हो चुकी है, सूख चुकी है, तो भी मुझे ये नई बेल्ट इसके अंदर डालनी पड़ेगी, फिर ये प्रॉब्लम सोल्व होगी। इसके अलावा मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। एंड सेम ऐसे ही अगर आपको ये बेल्ट चेक करनी है, ये बेल्ट मान लीजिए आपकी गाड़ी के अंदर इस बेल्ट से आवाज़ आ रही है, तो इससे आपको निकालने के लिए क्या करना होगा, ये ऑल्टरनेटर दिया हुआ है देखिए यहाँ पर, इस पर यहाँ पर ये देखिए ये जो एक नट दिया होता है 12 mm का नट होता है ये, इसको आपको लूज़ करके ऑल्टरनेटर उसको इस तरफ खींच लेना है, इस तरफ खींच लेना, जिससे क्या होगा कि ये जो बेल्ट है ये लूज़ हो जाएगी। एंड उसके बाद आप इजीली बेल्ट को उतार के चेंज कर सकते हैं। एंड इसे वापस लगाने के लिए बेल्ट को चढ़ा देना है, उस तरफ उसको धक्का लगाना है अल्टरनेटर को, जिससे क्या कि बेल्ट है जो टाइट हो जाएगी। एंड फिर आपको ये स्क्रू जो टाइट कर देना है, ये जो नट है इसे टाइट कर देना है। एंड बेल्ट के अंदर आपको फ्री प्ले चेक करनी है कि ज़्यादा बेल्ट जो है लूज़ ना हो एंड ज़्यादा टाइट भी ना हो। यानी कि जैसे ये देखिए ये सही है बिल्कुल बेल्ट, ये देखिए ये ज़्यादा लूज़ भी नहीं है एंड ये बिल्कुल टाइट है, थोड़ी बहुत यानी कि लगभग 1 से 2 mm तक की ये फ्री प्लेस ही थोड़ी बहुत होनी चाहिए इसके अंदर। एंड सेम यही कंडीशन एसी का जो बेल्ट होता है उसकी कंडीशन जो होता है। तो मैं अभी आपको नया बेल्ट लेकर आके इसको आपको
चढ़ा के दिखाता हूँ कि एसी का बेल्ट हम किस टाइप से चेंज कर सकते हैं। तो आज दोस्तों दूसरा दिन और मैं ये जो फ़ैन बेल्ट है ये मार्केट से ले आया था। ये देखिए इस टाइप की पैकेजिंग के अंदर है। एंड मैं ये ओरिजिनल शोरूम से नहीं लाया, नॉर्मल जो लोकल शॉप्स होती है वहाँ से लाया हूँ। एंड ये भी अच्छी क्वालिटी का है। एंड इसकी मैं आपको प्राइसिंग में चेक कराता हूँ। देखिए इसके ऊपर MRP लिखी हुई है 187 एंड ये लगभग मुझे 150 रुपये का लोकल मार्केट में मिला है। एंड हो सकता है अगर मैं मारुति सुजुकी का ओरिजिनल लाता तो इससे थोड़ा और महंगा पड़ता है, फिर इससे डबल रेट हो जाता है उसका। बट दोस्तों क्वालिटी मेरे हिसाब से तो सेम ही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ किस टाइप का ये। तो ये देखिए इस टाइप का जो ये बेल्ट है मुझे मिला। एंड आपको पुराना मैं चेक करा देता हूँ। एंड ये जो है ये पुराना बेल्ट है, ये देखिए जिसकी मैं कंडीशन आपको पहले भी दिखाई थी मैंने आपको। देखिए ये जो पुराना बेल्ट है जिसकी कि यहाँ से पता कट चुका है बिल्कुल। एंड ये देखिए ये बिल्कुल फ्रेश न्यू बेल्ट है, ये देखिए। एंड दोस्तों आप जब भी ये जो बेल्ट है गाड़ी की बेल्ट है, जो AC बेल्ट हो चाहे कंप्रेसर बेल्ट हो कोई बेल्ट हो, जब भी आप लेने जाओ तो बेल्ट जो पुराना बेल्ट है वो साथ में ज़रूर से लेकर जाइएगा। बिकॉज दोस्तों इन बेल्ट के नंबर से इतनी पहचान नहीं आती। बिकॉज दोस्तों ये बेल्ट है जो इनकी थिकनेस कईयों की ज़्यादा होती है, कई मोटे ज़्यादा होते हैं। कुछ के अंदर ये जो लाइनिंग होती है, जैसे इसके अंदर 3 लाइनिंग है तो कुछ के अंदर 4 लाइनिंग भी होती है। इस टाइप से अलग अलग टाइप के बेल्ट होते हैं। तो हमेशा ट्राई ये कीजिए कि पुराना जो बेल्ट होता है वो हमेशा साथ लेके जाइए, तब भी आपको सही प्रॉपर जो फिटिंग वाला बेल्ट आपको मिलेगा। एंड अभी चलो हम फिटिंग शुरू करते हैं। तो मैं सबसे पहले गाड़ी का बोनट जो खोल लेता हूँ। तो अभी दोस्तों सेम वैसे जैसे हमने बेल्ट को निकाला था उसी टाइप से हम यहाँ पर इस बेल्ट को फिट कर देंगे। ये बोल्ट वगैरह मैंने लूज़ की हुई है पहले से ही, तो अभी मैं कुछ नहीं करना, डायरेक्ट ये बेल्ट जो इसके अंदर फिटिंग हो जाएगी। तो उसके बाद ये जो 12 नंबर का नट है इसे टाइट कर देंगे। एंड उसके बाद ये जो बेरिंग है इसका नट टाइट कर देंगे। तो ये देखिए इसी टाइप से दोस्तों बिल्कुल इजीली ये जो बेल्ट है ये देखिए चढ़ चुका है। और आपको दोस्तों जब नया बेल्ट डालेंगे तो नया बेल्ट थोड़ा टाइट होता है शुरू के अंदर। तो आपको ये जो बोल्ट है ये इसका वो पूरी तरह से लूज़ करना है, बिल्कुल इसको एंड तक लेके जाना है लूज़, फिर ये बेल्ट जो है सही से आएगा। वरना आप चाहे कितनी मर्जी कोशिश कर लीजिए ये बेल्ट सही से नहीं आएगा। तो अभी देखिए बेल्ट जो है मैंने फिट कर दिया है। अभी क्या करना है कि पहले ये जो टाइटनिंग बोल्ट होता है इससे हमें टाइट कर लेना है कि बेल्ट है जो उसके अंदर जो प्ले है वो बिल्कुल ना रहे, यानी कि बेल्ट है जो लूज़ ना रहे। यानी ये देखिए अभी जैसे इस तरीके से ये लूज़ है बेल्ट, ये देखिए। तो आपको इसके अंदर बिल्कुल भी लूजनेस बिल्कुल नहीं छोड़ना। जैसे कि देखिए अल्टरनेटर का बेल्ट है इसके अंदर बहुत कम प्ले, यानी कि लगभग 1 से 2 mm की प्ले है सिर्फ इसके अंदर, बस इतनी प्ले आपको इस बेल्ट के अंदर रखनी है। तो ये देखिए मैं इस रेंच की मदद से ये देखिए इस बोल्ट को टाइट कर लेता हूँ। एंड जैसे जैसे मैं टाइट करता जाऊँगा वैसे वैसे जो ये बेरिंग है ये टाइट होता जाएगा। एंड बेल्ट भी जो है टाइट होता ही जाएगा। तो अभी दोस्तों ये जो बेल्ट है हमने इस जो ये 14 नंबर का बोल्ट है इससे हमने टाइट कर दिया इस बेल्ट को। एंड अभी जो ये बेरिंग का जो नट है यहाँ से जो हमने नट खोला था 14 नंबर का, इसे हम टाइट कर देंगे। यानी कि पहले आपको इस नट से इस बेल्ट को टाइट कर देना है बिल्कुल, फिर उसके बाद जो बेरिंग का 14 नंबर का नट है उसके बाद उसको आपको टाइट करना है। तो इस टाइप से ये मैं 14 नंबर का जो ये पाना है इससे इसको टाइट कर देता हूँ। तो अभी दोस्तों ये भी बोल्ट टाइट हो चुका है। एंड आपको जो बेल्ट की जो फ्री प्ले चेक करनी है कि बेल्ट जो है बिल्कुल भी लूज ना हो, 1 से 2 mm तक ही इसकी फ्री प्ले होनी चाहिए। जैसे कि देखिए ये बेल्ट है ऑल्टरनेटर का बेल्ट है जो इसके अंदर भी सेम ऐसी इतनी फ्री प्ले 1 से 2 mm की, एंड सेम यही फ्री प्ले जो है इसके अंदर है। तो अभी तो हमने देख लिया। अभी हम गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद थोड़ा बहुत AC चला के फिर हम इसकी वापस से फ्री प्ले चेक करेंगे। बिकॉज दोस्तों बेल्ट जो नया है तो नया बेल्ट थोड़ा टाइट होता है, तो जब हम चलाएंगे थोड़ा बहुत ये लूज़ और होगा, उसके बाद फिर से हमें इसकी फ्री प्ले हो सकता है एडजस्ट करनी पड़े। तो मैं गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ एंड आपको चेक भी कराता हूँ कि अभी जो साउंड आ रही थी जो बेल्ट के अंदर से वो साउंड अभी आ रही है नहीं आ रही। तो ये देखिए दोस्तों मैंने अभी गाड़ी के अंदर AC जो ऑन कर दिया है। एंड जो पहले साउंड आ रही थी वैसी कोई भी साउंड नहीं आ रही। मैं आपको इंजन के अंदर भी आके चेक करवा देता हूँ। ये देखिए तो बेल्ट है प्रॉपरली घूम रही है एंड ऐसी कोई साउंड वगैरह नहीं आ रही है। तो अभी दोस्तों एक बार गाड़ी को बंद करने के बाद इसकी फ्री प्ले चेक करते हैं कि बेल्ट की फ्री प्ले अभी बढ़ी है या फिर सेम है।
तो ये देखिए दोस्तों, गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद फ्री प्ले कोई खास ज़्यादा नहीं हुई है, यानी कि बेल्ट बिल्कुल सही है, बिल्कुल फ्री प्ले बिल्कुल सही है, एसी वगैरह भी सही काम कर रहे हैं, नॉइज़ वगैरह बिल्कुल नहीं आ रही है। तो इसी टाइप से दोस्तों, अगर आपकी भी गाड़ी के अंदर जो बेल्ट की नॉइज़ आ रही है तो इसी टाइप से ही आप अपनी गाड़ी का बेल्ट है जो खुद से ही बदल सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। थैंक यू।